Two animal names. Monkey, तो ये क्या है बच्चों? Monkey. Camel, ये क्या है बच्चों? Camel. Deer, क्या है बच्चों? Deer. ये क्या है? Bear, Bear. ये क्या है? Giraffe, Giraffe. ये क्या है बच्चों? पांडा, पांडा. ये क्या है? टाइगर, टाइगर. ये क्या है? एलिफेंट, एलिफेंट. ये क्या है बच्चों? लायन, लायन. ये क्या है बच्चों? राइनो, राइनो. ये क्या है बच्चों? गोरिला, गोरिला. ये क्या है बच्चों? ज़ेब्रा. ये क्या है बच्चों? हिप्पो, हिप्पो. ये लेपर्ड है, लेपर्ड. ये क्या है बच्चों? रेड पांडा, रेड पांडा. ये क्या है बच्चों? कैंगारू. और ये क्या है बच्चों? पेंगुइन. और ये क्या है? बाइसॉन. ये क्या है बच्चों? पैंथर, पैंथर. ये क्या है बच्चों? उल्फ, उल्फ. ये क्या है बच्चों? हाइना, हाइना. ये क्या है बच्चों? टर्टल, क्या है? टर्टल. ये क्या है बच्चों? ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच. ये क्या है बच्चों? एलिगेटर, एलिगेटर.